कार का राइडिंग वीडियो बहुत देखा हो, ट्रैक्टर के राइडिंग वीडियो में देखते हैं। पहले भूसी डालेंगे, तब तक हमारा ट्रैक्टर भी आ रहा है। भूसी डाल के क्लियर करने के बाद ट्रैक्टर को उतारेंगे मैदान में राइडिंग के लिए। पहले ट्रैक्टर का राइडिंग वीडियो देखा हो तो कमेंट करके बताएं।